सो गाइस क्या होगा अगर हम लावा बनाने वाले फर्नेस के अंदर बहुत सारे साबुन को डाल दे। तो इस एक्सपेरिमेंट को किया है क्रेजी XYZ यूट्यूब चैनल वालों ने, इसलिए इस वीडियो का पूरा क्रेडिट उन्हीं को जाता है। तो सबसे पहले भट्टी को चालू किया जाता है और उसके अंदर आग लगाई जाती है और बहुत सारे साबुन को लिया जाता है और एक एक करके सारे साबुन को भट्टी के अंदर डाल दिया जाता है। और बाद में जब साबुन को पास जाकर देखा जाता है तब साबुन पूरी तरह से जल जाते हैं और काले पड़ जाते हैं, जैसे कि आप इस वीडियो में देख ही सकते हो। सो गाइस अगर आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना।